तो ये थी भाई जो क्लासिक करनी थी हमें स्टैंडर्ड के अंदर कन्वर्ट। देखो इसके अंदर काम क्या था भाई, चेसी देखो किस टाइप से इसकी वेल्डिंग की गई, मतलब बुरा हाल करा पड़ा है भाई। ये तो वेल्डिंग का कोई बिल्कुल भी सेंस नहीं बनती इस तरीके से। तो ये देखो ये सारी तो गाड़ी टूटी पड़ी है यहाँ से अपने, ये यहाँ से देखो बिल्कुल कंडम हो चुका, गल चुका है चीज़ ये सारी। और एंगल रख रख के एकदम कैसे कर करके वेल्डिंग कर रखी है, यहाँ से पीस सारा टूटा पड़ा है। दूसरे वाला देखो, अगर आपने ऊपर से पत्ती लगा दी, नीचे से तो ऐसे कैसे रखा है ना ये, तो इस वेल्डिंग का तो कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो इसको करते हैं प्रॉपर तरीके से। ये चीज़ हमें एक स्टैंडर्ड में भी बनानी है, ये भी करेंगे और इसको ये वाली रिपेयर भी करनी है। ठीक है, तो बिना देरी करे करते हैं इसका वर्क स्टार्ट।